बंधु भगिनी आणि सर्व माझी नगरसेवक उपस्थित माझ्या युवा मित्रांच्या सगळ्यांना मनापासून शुभेच्छा देत असताना या महाराष्ट्रासाठी दादांनी काय केलं हे कुणालाच सांगण्याची आवश्यकता नाही मुस्लिम समाजाविषयी दादांचा असणारा आदर श्री समाजाचं दादांच असणार सांगण्याची आम्हाला आवश्यकता नाही या समाजाचं दुःख घेऊन दादांनी आपला जीवनक्रम सुरू केलेला आहे आणि या जीवनक्रमामध्ये खऱ्या अर्थानं मुस्लिम बांधवांना कसा न्याय द्यायचा या दृष्टीकोनात या ठिकाणी आपण कामकाज पाहतो मी या ठिकाणी या अल्पसंख्याक जीवचे समीर शेख के यांना मनापासून धन्यवाद देतो आणि आपल्या या कार्यक्रमाच्या निमित्ताने सगळ्यांनी जे कष्ट घेतले मोसिनबाई बाकीचे इतर सर्व मान्यवर समाजामध्ये काम करत असताना सामाजिक बांधिलकी आपण जपली पाहिजे मजहब नाही शिकाता बस मे बैर रखना हिंदी हमारा एक सब ध्यान में रखो। दादा आपले खऱ्या अर्थान माणूस सकाळी सहा वाजल्यापासून रात्री दोन वाजेपर्यंत आपल्या सगळ्यांची सेवा करण्याकरता या महाराष्ट्र जनतेची सेवा करण्याकरता सातत्यानं उपलब्ध असतात मग काही लोकांमध्ये अशी चर्चा झाली की या होती नाही होती है। दादा तुमचे कार्यकर्ते एवढे कच्चे नाहीत तुम्ही सांगाल नाही तर महाराष्ट्रामध्ये आम्ही चांगल्या पद्धतीचं आयोजन करू शकतो आपले ता कार्यकर्ते या ठिकाणी ठेवतात या कार्यक्रमाच्या निमित्तानं सिद्धिगी साहेब आलेले आहेत मुंबईवरून खास पुणेकरांना पाहायला आलेले आहे अनरराव पाटील आपल्या सगळ्याचे चिरू उमेदवार या ठिकाणी आलेले आहेत आणि या सगळ्या वातावरणामध्ये मुस्लिम समाज हा पूर्णपणे दादा तुमच्या बरोबर आहे हे दाखवण्याकरता ही उपस्थिती हे आपण निश्चितपणे लक्षात ठेवली पाहिजे या कार्यक्रमाच्या निमित्तानं महिलांची संख्या दादा खूप मोठ्या प्रमाणामध्ये या ठिकाणी आहे मुस्लिम समाजाला संरक्षण देण्याची जबाबदारी दादा ही तुमची आहे असं म्हटलं तरी काही चुकीचं ठरणार नाही मग त्यामध्ये महिला असो किंवा पुरुष असो या महाराष्ट्रामधील मुस्लिमांना सुरक्षित ठेवण्याची जबाबदारी दादा तुमची आहे पुण्याच्या अनेक प्रश्नाच्या संदर्भात तुम्ही वारंवार मदत केलेली आहे मग द्या कसब्यातील मशिदीचा त्या ठिकाणी जो त्या संदर्भात मध्यंतरी वाद झाला होता तो मिटवण्याचं काम तुम्ही केलं दादा तुम्ही पालकमंत्री म्हणून या ठिकाणी करणं गरजेचं आहे या संपूर्ण वातावरणामध्ये अनेक मौलांना या ठिकाणी आलेले जे समाजाच्या युवकांना योग्य दिशा देण्याचं काम आपल्या जीवनामध्ये करतात ते देखील तुमचं ऐकायला आले की या ठिकाणी महाराष्ट्रामध्ये दादा तुमच्याकरता काय न्याय उपलब्ध करून दिलेला आहे कोणती कोणती कामं दादांनी या ठिकाणी केलेली आहेत म्हणजे मी सांगण्यापेक्षा ते दादांच्या मुखातून आले तर खूप चांगलं होईल परंतु या परिसरामध्ये आज या कौसरबाग परिसरामध्ये हा मेळावा होत असताना सर्वसामान्य मुस्लिम समाज हा तुमच्या प्रावाबरोबर आहे हे दाखवण्याकरता ही सगळी उपस्थिती आज खऱ्या अर्थानं आहे अनेक चांगलं काम तुम्ही जीवनामध्ये करत असताना या सगळ्याचं एक स्वप्न आहे की महाराष्ट्राचे मुख्यमंत्री दादा तुम्ही व्हायला पाहिजे हे स्वप्न तुम्ही भविष्यामध्ये असताना पाहिजे की प्रत्येक कार्यकर्त्याची आणि प्रत्येक नागरिकाची या महाराष्ट्रातली इच्छा आहे त्यामुळे तुम्ही तुम्ही जे काम आपल्या आयुष्यामध्ये खऱ्या अर्थानं मुस्लिम समाजासाठी करत आहात त्या कामाला आमचा निश्चित निश्चितपणाने सलाम आहे या ठिकाणी मी अधिक या ठिकाणी बोलणार नाही परंतु या ठिकाणची उपस्थिती महिलांनी देखील या कार्यक्रमाच्या निमित्तानं खूप मोठं योगदान दादा या ठिकाणी दिलेलं आहे युवकांनी देखील मोठ्या प्रमाणामध्ये योगदान दिले आणि हे सगळं करत असताना कोणीतरी काहीतरी वावडे या पुढे शहरामध्ये जर उठवत असेल तर या व्यासपीठावरून त्यांना या ठिकाणी मी समज देतो की चुकीचं काम करणाऱ्याला त्या ठिकाणी पद्धत चांगल्या पद्धतीचं चा उत्तर देण्याचं काम दीपक मानकर केल्याशिवाय राहणार नाही हे तुम्हाला आजच्या दिवसाच्या निमित्तानं सांगतो एक चांगलं वातावरण कशा करता हिंदू मुस्लिमांचं जे सौख्याचं वातावरण वाता वाता या पुणे शहरामध्ये आहे ते कोणीतरी खराब करण्याचं काम या ठिकाणी करण्याचा प्रयत्न जर करत असेल तर असं या ठिकाणी कुठलंही चालणार नाही त्यामुळे या सगळ्या गोष्टीचा विचार पुण्यातली शांतता प्रस्थापित राहिली पाहिजे कायदा सुव्यवस्थाही चांगली राहिली पाहिजे मग कोणतरी काहीतरी ऊर उठवणार आणि त्या ऊर पाठीमागं आपण पाळण्याचं काम मुस्लिम बांधव आणि भगिनींनी कधीही करू नये एक खंबीर नेता तुम्हाला महाराष्ट्रामध्ये या निमित्तानं दादांच्या रूपाने मिळालेला आहे आणि अजित दादा सांगतील त्या दिशेने जर तुम्ही गेला तर तुमच्या समाजाचं कल्याण झाल्याशिवाय राहणार नाही हा शब्द तुम्हाला आजच्या दिवसाच्या निमित्तानं देतो आले मी माझ्या शब्दांना विराम देतो धन्यवाद जय हिंद जय महाराष्ट्र हसन मुश्रीफजी आपले कॅन्डिडेट शिवाजीरावराव पाटीलजी कारि इद्री साबजी इदरिस नायकवाडीजी बाबा सिद्दीकीजी पी ए इनामदारजी हमारे लोकप्रिय एम एल ए चेतन तुपेजी दीपक भाऊ मानकरजी प्रदीप देशमुखजी राजलक्ष्मी भोसलेजी नजीब मुल्ला जी हाजी कपूर पठान जी रहीस टुंडे जी हसीना इनामदार जी परवींद शेख जी समीर शेख जी नंदा तय नोनकर जी वनराज चांधेकर जी मोहसिन शेख जी फारूक इनामदार जी हजी फिरोज शेख जी यही मैदान पे रखा और हमने आप सभी को दावत दी और आप सभी यह उपस्थित रहे इसीलिए मैं आप सबका वेलकम करता हूँ राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी द्वारा भाइयों द्वारा आयोजित हमारा गोंडवा के इस कौसर बाग मैदान परिसर में ईद ए मिला कार्यक्रम में सम्मिलित होने के लिए पधारे हुए आप सभी भाइयों का बहनों का मैं दिल से स्वागत भी करता हूँ आप सभी को तथा महाराष्ट्र के हर जिले हर गांव में हर जिन्होंने रोजे रखे थे बड़े उत्साह से रमजान मनाया है उन सभी मुस्लिम भाई बहनों का मेरे युवा दोस्तों का बड़े बुजु बुर्जुग का राज्य के सभी नागरिकों का इस पाक पवित्र रमजान महीने के अवसर पर मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ रमज़ान के पाक महीने में रमज़ान के रोजे रख से, रखने से हर किसी की जीवन में खुशी आती है आपके तथा आपके घर वालों के दिल की सभी मन्नतें पूरी होती है जीवन लक्ष्य प्राप्त करने के लिए अल्लाह ईश्वर आपको शक्ति प्रदान करता है रमजान में रोजा रखने से अल्लाह खुश होता है और सभी दुआएं कबूल करता है ऐसा माना जाता है कि इस महीने में की गई गई पूजा अर्चना का फल अन्य महीनों की तुलना में सत्तर गुना की गुना अधिक मिलता है आप सभी ने बड़े उत्साह में रमजान मनाया है इसी महीने के दौरान मैंने मुस्लिम भाइयों को खुद मिलने कर फोन कर शुभकामनाएं दी है रमजान ईद की दिन प्रसाद शुरुकुर्मा खाया है आज मैं आपको भी डेढ़ सारी शुभकामनाएं देना चाहता हूं। मुबारक हो आपको खुदा की यही खुदा की यही जिंदगी खुशियों से भरी रहे आपकी यह जिंदगी गम का साया कभी आप पर न ना आए दुआ है हमारी आप सदा यूँ ही मुस्कुराए हम सभी जानते हैं कि रमज़ान का त्यौहार केवल मुस्लिम भाइयों का तक सीमित नहीं रमजान के हमें सभी धर्मों का लोगों का विश्व कल्याण मानव कल्याण का, का संदेश देता है समाज में एकता समता त्याग समर्पण भाईचारा की भावना निर्माण करने वाला ये महीना पहचाना जाता है आज आपने मेरे साथियों का भी जो उन्होंने कहा वो सब सुना उसमें हमारा चेतन तुपे जी ने भी बहुत कुछ कहा बाकी लोगों ने भी कुछ बहुत कुछ कहा मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कि ये हमारा जो चुनाव चालू है पार्लियामेंट का उसके बारे में हमने महायुति की है लेकिन इस महायुति में राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी उसकी जो सेक्युलर विचारधारा है वो हमने हमारे पास रखी है हम उसी विचारधारा से आगे जाना चाहते हैं मैं आपको सभी को विश्वास दिलाना चाहता हूँ कि आपको पता है मैं बहुत सालों से पुणे में काम कर रहा हूँ बहुत सालों में हमारे मिनिस्ट्री में गवर्नमेंट ऑफ महाराष्ट्र में भी काम कर रहा हूँ अपोजिशन लीडर के नाते मैंने काम किया है या डिप्यूटी चीफ मिनिस्टर के नाते मैंने बहुत दफा काम किया है ये सब काम करते वक्त अलग अलग एलिगेशन होते हैं लेकिन मैंने जब अपने पॉलिटिक्स में शुरुआत की तब से मैंने शिव शाहू फुले आम्बेडकर की विचारधारा उसको साथ लेके हम मैं को हसन मुशरफ जी हैं प्रफुल पटेल सुनील तटकरे जी हमारे छगन भुजबल जी हमारे बाबा सिद्धिकी जी हमारे धनंजय मुंडे जी सभी मेरे साथी हैं वही रास्ते से जाना चाहते हैं मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कि यही काम हम हमेशा करते रहेंगे हमारे ओपोजिशन वाले अलग अलग एलिगेशन हमारे ऊपर करते हैं लेकिन डरने की कोई बात नहीं है मैंने हमेशा माइनॉरिटी के बारे में ये बाकी जो भी जो लोग रहते हैं उनके बारे में अधिक सोचना सोचने की कोशिश की है मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ इस दफा एकनाथ राव शिंदे देवेंद्र फडणवीस और मैं ये जो महायुति का गवर्नमेंट हम चला रहे हैं इस दफा बजट पेश करते वक्त मैंने मौलाना आजाद महामंडल के लिए कभी भी मैं भी इतने साल गवर्नमेंट में काम कर रहा हूँ कांग्रेस के साथ मैंने काम किया अलग अलग शिवसेना के साथ मैंने काम किया लेकिन इतना फंड मैं कभी दे नहीं सका लेकिन इस दफा मौलाना आजाद महामंडल के लिए मैंने एक हजार करोड़ रुपए की संकुश वहाँ की है और वही उतना ही नहीं हमारी जो वर्क बोर्ड की लैंड के बारे में बहुत से लोगों के कुछ ना कुछ कंप्लेंट थी उसके बारे में भी मैं हसन मुश्रीफ साहब हमारे अब्दुल सत्तार जी हम सब बैठे और उसमें से भी रास्ता निकालने की कोशिश की कि वो अपनी लैंड हमारे पास वर्क बोर्ड के पास ही रखनी चाहिए उसके पास ही रहनी चाहिए ये हमारी कोशिश उसके बारे में रही है और हमारे माइनॉरिटी डिपार्टमेंट के लिए भी मैंने ज़्यादा फंड्स दिए पहले उसकी गारंटी अगर आपने कोई मौलाना आज़ाद महामंडल से लोन लिया, तो आठ साल की गारंटी थी और बहुत हमारे युवा लोगों को तकलीफ होती थी युवती को तकलीफ होती थी इसीलिए वो आठ साल की जो गारंटी थी वो हमें निका हमने निकाली और हमेशा के लिए गारंटी दी इसीलिए बहुत से अभी मौलाना आजाद महामंडल से अलग अलग लोगों को अपने माइनॉरिटी को वहाँ फंड्स मिलना शुरू हुआ है उसके बारे में भी मेरा पूरा ध्यान है मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ जो भी अपने प्रॉब्लम्स रहते हैं जैसे हमारे यहाँ डेकन यहाँ मक्के शाह मशीन का एक मामला उठा था उसमें मैंने मदद की सरिजारी पार्क में कब्रस्तान के लिए हमारे एक्स मेयर उस्मान हिरोनी इन्होंने मुझे डिमांड की थी कि दादा वहाँ फंड देना चाहिए वहाँ मैंने अढ़ाई करोड़ रुपए का फंड दिया मोबिनपुरा इसमें कब्रस्तान के लिए हमारे समीक्षक इन्हें उन्होंने मेरे पास डिमांड की थी वहाँ मैंने एक करोड़ का फंड अवेलेबल uh, करके दिया कौसर बाग में कब्रस्तान के लिए 50 लाख का फंड सबने दिया चेतन तुपे ने भी इस दफा मैंने सभी हमारे जो एम एल हैं हमारे विधायक है उनको पाँच पाँच करोड़ का माइनॉरिटी के लिए फंड्स दिया था तो चेतन तुपे के पास भी माइनॉरिटी के लिए कब्रस्तान के लिए या माइनॉरिटी के कोई भी काम के लिए जो फंड्स चाहिए था वो पाँच करोड़ रुपए का फंड्स मैंने दिया और पिछले दफा इनको मालूम है हमारे अनिश सुनके जी को मालूम है अजय फिरोज इनके वाई फाइ उनको मालूम है गपूर भाई पठान को मालूम है रईसो सुनके को मालूम है फारूक इनामदार को मालूम है और हमारे हसीना इनामदार जिनको हमने कॉप करके लिया था एज अ कारपोरेटर कॉरपोरेटर के नाते तो उन्होंने हज हाउस का मुद्दा मेरे सामने उठाया था वो तो पूरा नहीं हुआ लेकिन मैं आज को आज आप सबको विश्वास दिलाता हूँ एक दफ़ा कोड ऑफ कंडक्ट उठाने के बाद ये पूरा हाश हाउस मैं पूरा ही करके दूंगा उसके लिए जितना भी फंड लगे वो फंड मैं महाराष्ट्र गवर्नमेंट की तरफ से या कॉरपोरेशन की कॉरपोरेशन की तरफ से अवेलेबल करके दूंगा ये मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ मैंने ये अपने हड़पसर हड़पसर जो कॉन्सेंसी है असेंबली कॉन्स्टिटेंसीप उसमें करीबन 28 एट नगर कॉरपोरेटर आते हैं उसमें से मैंने पांच लोगों को अनिश सुनको सुनके जी हाजी फिरोज की पत्नी को गपूर भाई पठान को रईस सुनके को फारूक इनामदार को मैंने वहाँ एज ए कैंडिडेट के नाते टिकट दिया था और हसीना इनामदार को मैंने स्वीकृत करके लिया था ऐसे ये माइनॉरिटी के लोगों को 20 परसेंट उसमें से हिस्सा कैसा मैं दे सकता हूँ उसकी कोशिश मैंने की मैं आपको पूरा भरोसा दिलाना चाहता हूँ कि आगे वाले ऊना के जो भी चुनाव होंगे या कॉरपोरेशन के चुनाव होंगे उसमें हर एक लोगों को माइनॉरिटी के लोग हो या ओबीसी के लोग या हमारे महिलाओं हो ये सबको एक इम्पोर्टेंट जो भी पोस्ट देती है वो देने के लिए मैं पूरी कोशिश करूँगा ये मेरा वादा है ये भी मैं आपको शब्द आज आपके सामने देता हूँ आप सभी को धन्यवाद भी देना चाहता हूँ राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के सरकारी पदाधिकारी सरकारी कार्यकर्ताओं को फिर एक बार